Jesus says in John 14, 19, because I live, my children, you will also live. Hello, dear friends, and welcome to the presence of the living God. हेलो प्रिय मित्र, आपको प्रभु यीशु मसीह के उपस्थिति में हम आपका स्वागत करते हैं। There's a beautiful scripture in the Bible. बाइबल में एक बड़ी खूबसूरत एक वचन है। If God be for us, who can be against? यदि परमेश्वर हमारे तरफ है, तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है? In all these things, we shall be more than conquerors through Him who loved us. और जिसने हमको प्यार किया, इन तमाम बातों में हम जीवन से भी जीवन भरा जीवन को जी सकते हैं। The Lord asked me to remind you once again tonight, my friends. परमेश्वर ने एक बार मुझे ये बात को कहा कि मैं आपको इस बात को स्मरण दिलाऊं। That He is your Father. कि वो आपका पिता है। The Lord is your Father. परमेश्वर आपका पिता है। In 2 Corinthians 6 and verse 16 and 18. दूसरा कुरिन्थी उसका 6 उसका 16 और 18 में लिखा है। The Almighty God says. सर्वशक्तिमान प्रभु कहता है। I'll be a father to you. मैं तुम्हारे लिए पिता रहूंगा। You'll be my sons and my daughters. तुम मेरे बेटे और बेटियां रहोगे। I will walk amongst you. मैं तुम्हारे बीच में चलूंगा। I'll be your God. मैं तुम्हारा परमेश्वर हूंगा। You'll be my people. तुम मेरे लोग होगे। Yes, I will dwell among you. मैं तुम्हारे बीच में बास करूंगा। What does a father do? पिता करता क्या है? In the Bible, Bible में Jesus showed the heart of a real father through a parable. एक दृष्टांत के द्वारा यीशु मसीह ने बाप के दिल कैसा होता है वो बताया. If you read Luke chapter 15 verses 20 to 23, यदि आप लूका 15 उसका 21 से 23 तक पढ़ेंगे, Jesus talks about a father there. यीशु मसीह वहां बात कर रहे हैं एक पिता के विषय में. This father was waiting for his son. और ये पिता अपने पुत्र के इंतजार में था. Was that son a good man? क्या वो बेटा अच्छा बेटा था? No. नहीं. He had taken away his father's property. वो अपने पिता की संपत्ति को ले लिया था. Went to a distant place. और बड़े दूर दराज जगह में. Spent all the money in sin. अपने पैसे को पाप में बिगाड़ दिया. And became a vagabond. और बिल्कुल एक भिखमंगे. A failure. असफल बन गया. And was returning home. और वापस घर आ रहा था। Just to ask his father to make him his servant. इस बात को बोलने के लिए अपने बाप से कि उसको नौकर बना ले। And the father was watching and waiting for him. और पिता इंतजार कर रहा था और देख रहा था। And he saw him at a far distance. और लिखा है दूर से ही उसने बेटे को देख लिया। And Jesus says. और यीशु ने कहा। When he saw his son coming as a vagabond, having lost everything in the far distance. और जब उसने अपने बेटे को देखा दुर्दशा में चले आ रहा दूर से ही जब उसने देखा। The father did not turn his eyes. और पिता अपने आंख को नहीं मोड़ ली। The father did not wait for him to come so that he can condemn him, so that he can curse him. और ये पिता ने ये इंतजार नहीं किया कि वो आए तो उसको श्राप दे या दोषी ठहराए। But लेकिन when he saw him coming at a distance, जैसे ही उसने दूर से देख लिया, the father ran towards him. पिता उसकी ओर दौड़ते हुए गया। Had compassion on him. और उसके पर में तरस खाया। Had compassion on him. उसके पर में तरस खाया। Saying, if I don't take care of my son, if I don't love my son, who will care for my son? उसने कहा यदि मैं अपनी बेटी के बेटे की चिंता नहीं करूंगा तो कौन करेगा? He ran towards him. वो उसके तरफ में दौड़ा। With great compassion. बड़े तरस के साथ में। Fell on his neck. उसके गले के पर गिर गया। Embraced him. उसको गले लगा लिया। And kissed him. उसको चुम्बन दिया। Kissed him. चुम्बन दिया। And said, son. उसने कहा बेटा। Welcome home. स्वागत है घर में। Welcome home. स्वागत है घर में। I thought you were dead. मैं सोचा तुम मर गए हो। I thought you had permanently gone away. मैं सोचा तुम सदा के लिए चले गए। But thank you for coming back. लेकिन धन्यवाद वापस आने के लिए। Thank you, son. धन्यवाद बेटा। Thank you for coming back. धन्यवाद आने के लिए। He embraced him. उसने उसको गले लगा लिया। My son is alive. उसने कहा मेरा बेटा जीवित है। My son is alive. मेरा बेटा जीवित है। That's a
enough for me. वो मेरे लिए काफी है. That's enough for me. मेरे लिए काफी है. I've got my son back. मुझे मेरा बेटा वापस मिल गया. He gave him a ring. उसने उसको अंगूठी दिया. The father said. पिता ने कहा. My son. मेरा बेटा. You have lost all the authority. तुमने सारे अधिकार को खो दिए. Let me give you my ring. मैं अपने अधिकार तुम्हें देता हूं. My ring of authority. अधिकार का अंगूठे. You will have my authority. मेरा अधिकार तुम्हारे पास में होगा. Whatever you want in my home, you will have it from now on. आज के बाद जो कुछ मेरे घर में से तुम्हें चाहिए तुम्हें मिलेगा. The ring of authority. अधिकार का वो अंगूठी. God wants to give you the ring of authority. परमेश्वर वो अधिकार का अंगूठी देना चाहता है. Mark 16:17, the authority of Jesus is revealed. यीशु मसीह का अधिकार मरकुस 16 उसके 17 में दिया गया है. He said, उसने कहा, if you believe in me, यदि मेरे पर यकीन करोगे, make me your father, यदि अपना पिता बनाओगे, in my name, मेरे नाम से, you will cast out devils, तुम दुष्टात्मा को निकालोगे, in my name, मेरे नाम से, you will speak with new tongues, तुम नई भाषाओं में the बोलोगे, tongue of authority, अधिकार का भाषा, you will speak with authority, आप अधिकार से बोलेंगे, you will cast out devils, आप दुष्टात्माओं को निकालेंगे, you will not be afraid of the devil anymore, आप शैतान से आप नहीं डरेंगे, it'll no more be the devil casting you out. ये अब नहीं होगा कि शैतान आपको निकाल रहा है. But you will cast out devils with the words of authority. लेकिन आप अधिकार के शब्द से दुष्टात्मा को निकालेंगे. नई भाषा. This is what God wants to give you as authority for you. आपके लिए परमेश्वर ये अधिकार के तौर पे देना चाहता है. It'll be a ring for you. आपके लिए अंगूठी होगा. I know you're all afraid. मैं जानता हूँ आप सब डरते हैं. Many many people have told me. कई लोगों ने मुझसे कहा. Brother, I hear the voices of the devil. भाई मैं शैतान के शब्द को सुनता हूँ. Oh, in my relationship, the devil is playing. मेरे संबंध में शैतान आया है. When I study, I go to sleep. I know the devil is not letting me to sleep. और जब मैं अध्ययन करके सोने जाता हूँ, शैतान सोने नहीं देता. Devil, devil, devil. शैतान, शैतान, शैतान. But today Jesus is giving you authority. आज यीशु आपको अधिकार दे रहा है. Authority through the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के जरिए. He is going to put the ring of authority upon you tonight. आज की रात वो आपको अधिकार का वो अंगूठी देगा. Many years ago. कई साल पहले. My wife and I and my daddy and mommy, we went to another country in North Africa to preach God's word. उत्तर अफ्रीका में उनके परिवार, उनकी पत्नी और उनके माता पिता प्रचार करने के लिए गए. It was a terrorist country. वो आतंकवाद का देश था. We didn't know the dangers of that country. हम उस देश के भयानक परिस्थिति को नहीं जानते थे. We got into the plane. हम प्लेन में. And we were about to come out of the plane as the plane landed in that city. और जैसे उस शहर में प्लेन आया, हम प्लेन से निकलने पे थे. My wife and I were the first. और भाई और उनकी पत्नी पहले थी. And the door opened. दरवाजा खुला. My wife was very excited because she was coming to a foreign country for the first time. और पहली बार भाई की पत्नी बहुत खुश थी कि विदेश आ रही है. And you know what happened? और आपको मालूम है क्या हुआ? As the door opened, जैसे दरवाजा खुला, we thought they will receive us with great garlands. और हमने ये सोचा कि वो फूल के माला पहनाएंगे. But there were black cats and they were women and they were all the time pointing their AK-47 rifles at the passengers. और वो स्त्रियां थी, ब्लैक कैट कमांडोस थे, वे लोग अपने AK-47 को हर एक पैसेंजर की तरफ ताने हुए थे. We thought we'll run back into the plane. हम सोचे कि वापस हवाई जहाज में जाते. Terrible fear. भयानक भय. But at that time. लेकिन उस समय. An officer came from there. वहां से एक अधिकारी आया. And he asked. उसने पूछा. Are you the Dinakarans? क्या आप दिनाकरण हैं? We said yes. हमने कहा हाँ मैं हैं. I am the first secretary of the Indian embassy. मैं भारतीय राजदूत का वहाँ का पहला व्यक्ति हूँ. I have got a message from the Prime Minister of India that you are coming to this country. और आपके देश के प्रधानमंत्री ने कहा कि आप इस देश में आ रहे हैं. I have come to escort you to the Indian High Commission. और मैं आपकी सहायता करूंगा कि आपको जहाँ पे हमारे कार्यालय वहाँ पे हम लेके जाएं. We are here to take care of you in this country, sir. इस देश में हम आपको संभालने के लिए हैं. And he told those people. और उन्होंने उन लोगों से कहा. With the guns. गन जो पकड़े हुए थे. उन्होंने कहा. These are guests of the Indian Embassy. ये भारतीय राज कार्यालय के बिल्कुल ये अतिथि हैं. The guests of the Prime Minister of India. भारत के प्रधानमंत्री के अतिथि हैं. Immediately. उसी समय. They took their guns. उन्होंने अपने बंदूक को लिया. And they saluted.
saluted us. और उन्होंने हमको सलूट दिया. And you know how we changed. और आपको मालूम है हम कैसे बदल गए? Until then we were afraid. उस समय तक तो झुके डरे हुए थे. Then we lifted up our heads. हम अपने सर को उठाया. Said we are the representatives of the Indian embassy. और हमने कहा हम तो भारत के राजदूत के कार्यालय के guest of the Indian Prime Minister. भारत के प्रधानमंत्री के हम अतिथि हैं. We walked royally. हम बड़े राज्य के तौर पे चले. Our words were with authority. और हमारे शब्द अधिकार के साथ थे. That is what is going to happen to you in the world. दुनिया में आपके साथ भी ऐसा ही होगा. The devil may be waiting to shoot you down. हो सकता है शैतान इंतजार कर रहा है कि आपको गोली मार दे. But the first secretary of heaven will come. लेकिन पहला जो सेक्रेटरी रहेगा स्वर्ग का आएगा. Who is he? कौन है वो? He is the Holy Spirit. वो पवित्र आत्मा है. Holy Spirit. पवित्र आत्मा है. Holy Spirit. पवित्र आत्मा है. He will come into you. वो आपके अंदर में आएगा. And he will tell the devil. वो शैतान से कहेगा. You devil. तुम शैतान. You Satan. तुम शैतान. You evil spirit. बुरी शक्तियाँ. You witchcraft spirit. जादू टोने की ताकत. You deceiving spirit. धोखा देने वाली आत्मा. These are the guests or these are the children of the living God Jesus Christ. ये यीशु मसीह जीवित परमेश्वर के संतान है. You cannot touch them. तुम इन्हें स्पर्श नहीं कर devil सकते. Will bow. शैतान झुकेगा. And you will walk through. और आप उसमें से निकल जाएंगे. This is what is going to happen to you in the world after tonight. आज के बाद दुनिया में आपके साथ ऐसे ही होगा. The ring of authority. अधिकार के वो अंगूठी. The ring of authority. अधिकार के अंगूठी. The Holy Spirit. पवित्र आत्मा. Jesus said. यीशु ने कहा. In my name you will cast out devils. मेरे नाम से तुम दुष्ट आत्मा को निकालोगे. How does this authority come? कैसे ये अधिकार आता है? It comes through your word, which comes from the Holy Spirit through you. आपके जो शब्द हैं, जो पवित्र आत्मा के जरिए आते हैं, उससे. That's why Jesus says. इसलिए यीशु मसीह ने कहा. I will not give you the tongue of the world. मैं तुम्हें शब्द नहीं दूंगा, दुनिया के शब्द. I'll give you God's tongue. मैं तुम्हें परमेश्वर के वो जीव दूंगा. God is going to give you His tongue. परमेश्वर अपनी ज़ुबान आपको देगा. That's what Jesus says. इसलिए यीशु मसीह ने कहा. You will speak with new tongues. तुम नई भाषा में बोलोगे. Not the tongues of the world. दुनिया की भाषा नहीं. What is the tongue of the world? दुनिया की भाषा क्या है? Matthew 27:46. मत्ती उसका 27:40 में लिखा है. When the devil comes. जब शैतान आता है. What do we say? हम वो क्या कहते हैं? God has forgotten me. प्रभु ने मुझे भूल गया. God has forsaken me. प्रभु मुझे छोड़ दिया. Oh, the devil is attacking me. शैतान मुझे आक्रमण कर रहा है. That is the tongue of the world. वो दुनिया की भाषा है. All the time we say that, isn't it? हर समय ये बात को हम कहते हैं. That will not deliver you from the devil. ये आपको शैतान से नहीं छुड़ाएगा. The devil will say, yes, yes, God has forsaken you. I'll finish you off. और शैतान आपको बोलेगा, हाँ हाँ, परमेश्वर ने भूल गया तुमको, मैं तुमको समाप्ति कर डालूंगा. Another tongue of the world. दूसरा दुनिया का Psalm 69:20. और भजन संहिता 56 में लिखा हुआ है. I looked for somebody, some man, some woman to help me, but I had no comforters, nobody to take pity. मैंने किसी को देखा कि कोई मेरे पर दया या दया की भीख मांग कर मेरे पर तरस खाए. Looking to some man. मैं किसी इंसान को देखते हूँ. Looking to some woman to help when the devil is attacking you. जब शैतान आक्रमण कर रहा है, हम किसी की ओर मुड़ के देखते कि कोई हमारी सहायता करे. The devil will say, there is no man to help you. I'll finish you off. शैतान कहेगा, कोई इंसान नहीं तुम्हारी सहायता करे, मैं तुमको नाश कर दूंगा. But today, my friends, लेकिन आज की रात मेरे मित्रों, that's why God is giving us a new tongue. परमेश्वर इसलिए नई जुबान दे रहा है. The tongues of God. परमेश्वर का जुबान. New tongues. एक नया जुबान. What is the tongue of God? परमेश्वर की वो जुबान क्या है? Isaiah 28 and verse 11. Isaiah उसका 28:11 में लिखा है. God speaks to His people through stammering lips and unknown tongues. परमेश्वर अपने लोगों को लड़खड़ाती जीभ और अपनी जीभ से बोलता है. It is unknown. वो अन्य नहीं जानते. Because it is not the language of man. It is not the language of the devil. ये ना तो शैतान का है ना तो इंसान की भाषा है. It is God's language. ये परमेश्वर की भाषा है. God's language. परमेश्वर की भाषा. The language of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा की भाषा है. And He fills you with that language. वो आपको उस भाषा से भर देता है. When that language comes into you. और जब वो भाषा आपके अंदर आता है. It is through your word that you win over the devil. और आप अपने शब्दों के जरिए शैतान को बोलते हैं. Just like the first secretary came and said, these are the guests of the Indian embassy. और पहला सचिव ने आके कहा, ये भारतीय राजदूत के ये अतिथि हैं. That brought authority. और वो अधिकार को लाया. That word made those people to remove their guns. और वो शब्द की वजह से वे अपने बंदूक को हमारे ओर से हटाते. You need to have the word of authority. आपके पास वचन के अधिकार. God's word of authority. प्रभु के वचन का अधिकार. God's language. प्रभु की भाषा. To make the devil bow. शैतान को अपने सामने झुका दे. That's the new tongues God wants to give you. वो नई भाषा प्रभु आपको देना चाहता है. That's what happens when the Holy Spirit comes. पवित्र आत्मा तो यही होता है. Romans 4:17. रोमी 4
उसका 17 में लिखा है। God calls those things which are not there as if they are there। परमेश्वर उन चीजों को कहता है जो वहां पे नहीं है लेकिन ऐसा कहता है। When you don't have a job, जब आपके पास नौकरी, the Holy Spirit will speak through you God's language and say, I am giving you a job। और जब आपके पास नौकरी नहीं, पवित्र आत्मा कहेगा मैं तुम्हें नौकरी दे रहा हूं मैं। The Lord will make you speak in new tongues। प्रभु आपको नई भाषा बोलने की ताकत देगा। You will speak God's plan through your tongues by the power of the Holy Spirit। पवित्र आत्मा के जरिए प्रभु की योजना की भाषा को आप बोलेंगे। And that will create the miracle for you। और वो आपके लिए चमत्कार होगा। Create a child in your womb। आपके गर्भ में प्रभु संतान देगा। शैतान को निकालेगा। And drive the wicked people out। दुष्ट लोगों को हटाएगा। Bring healing to your body। आपके शरीर में चंगाई लाएगा। You need the seal of authority of God। आपको परमेश्वर के अधिकार के वो मुहर चाहिए। That's the Holy Spirit। वो है पवित्र आत्मा। When he comes into you, जब वो आपके अंदर में आता है, he will speak God's will in your life. आपकी जिंदगी में परमेश्वर की मर्सी को बोलेगा। According to Romans 8:26, रोमी 8 उसके 26 के अनुसार, he will intercede through you. वो आपके जरिए प्रार्थना करेगा। You will have God's blessings. आपके पास प्रभु का आशीष होगा। No devil can touch you anymore. शैतान आपको स्पर्श नहीं कर पाएगा। In all these things, you'll be more than conquerors. इन तमाम चीजों में आप जयवंत से भी जयवंत होंगे। In John 16:33, और यूहन्ना 16 उसके 33 में लिखा है, Jesus said, "In this world, you will have tribulations, but be of good cheer. I have conquered this world. You shall conquer. तुम जीतोगे. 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 How many of you want the Holy Spirit tonight? कितने लोग पवित्र आत्मा को चाहते हैं आज? How many of you want the Holy Spirit to come into you? कितने लोग चाहते हैं कि पवित्र आत्मा आपके अंदर आए? Praise the Lord. Praise the Lord. There's one way. एक मार्ग है. Jesus said. यीशु ने कहा. Ask, मांगो, and you will receive. तुम पाओगे. Today ask him. आज पूछिए. Father, पिता, I want you. मुझे चाहिए. I want you. मुझे आप I want you. मैं आपको चाहता हूँ. I want a new robe. मुझे नए कपड़े चाहिए. The Holy Spirit. पवित्र आत्मा. I want the ring of authority. मुझे अधिकार के अंगूठी चाहिए. The power of the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के सामर्थ्य. I want footwear. मुझे जूते चाहिए. The honor given by the Holy Spirit. इज्जत जो पवित्र आत्मा देगा. Carrying Jesus will be my honor. यीशु को लेके जाना मेरा इज्जत होगा. Now he is ready to come into you. अब तैयार है वो आपके अंदर आने के लिए. Father, पिता, remember your children. अपने बच्चों को स्मरण कीजिए. Lord bless them. प्रभु उनको आशीर्वाद दीजिए. Right now I pray. इसी समय मैं प्रार्थना करता हूँ. That your Holy Spirit shall flow into everyone who is praying with us. जो हमारे साथ मिलके प्रार्थना कर रहे सबके पर में आपका पवित्र आत्मा का बहाव होने पाए. Holy Spirit enter into everybody, Lord. पवित्र आत्मा सबो के अंदर में प्रवेश कीजिए. It is the Lord entering into them. और प्रभु आप उनके अंदर में प्रवेश कीजिए. Let your anointing come upon your children now. और आपके बच्चों के पर में आपका अभिषेक का नहीं पाए. Fill Lord. प्रभु Fill Lord. भर दीजिए प्रभु जी. Fill Lord. भर दीजिए प्रभु. In Jesus name. यीशु के नाम में. Fill. भर दीजिए. So that their joy may be full. ताकि उनका आनंद परिपूर्ण हो जाए. Let them see Jesus coming into them. वो यीशु को देख सके जो उनके अंदर में आ रहा है. The Holy Spirit coming into them. पवित्र आत्मा उनके अंदर में आ रहा है. The power of God filling them. परमेश्वर का सामर्थ्य उनको भर रहा है. In Jesus name. यीशु के नाम में. Fill Lord. भर दीजिए प्रभु जी. Fill Lord. भर दीजिए प्रभु जी. Fill Lord. भर दीजिए प्रभु जी. In Jesus name. यीशु के नाम में. Master. स्वामी, make them your prophets. अपने भविष्यद्वक्ता इनको बनाइए. Make them your prophetesses. प्रभु जी इनको अपने भविष्यद्वक्ता बहनों को भी बनाइए. Let the prophetical anointing come upon your children now. और आपके भविष्यद्वक्ता की आत्मा लोगों के पर में अपने बच्चों के पर में इसी समय आ जाए. Let them speak in the heavenly languages. वो स्वर्गीय भाषा में बोले. Speak in Jesus name. यीशु के नाम में बोले. Let the fire of the Holy Spirit fall. पवित्र आत्मा का आग उतर जाए. Fall. उतर जाए. Fall. उतर जाए. Fill Lord. भर दीजिए प्रभु जी. In Jesus name. यीशु के नाम में. Now let them prophesy. अब होने दे कि वो भविष्यवाणी करे. Prophesy. भविष्यवाणी करे. In Jesus name. यीशु के नाम में. Lord you have said. परमेश्वर आपने कहा. In the last days I will pour out my Holy Spirit upon all flesh. अंत के दिनों में आप अपने आत्मा सारे प्राणियों के पर में उड़ने लगे आपने कहा है. Your sons and your daughters shall prophesy. आपके बेटे और बेटियां भविष्यवाणी करेंगे. Open their eyes. उनकी आंखों को खोलिए प्रभु.
प्रभु. Till now they have seen only blood. अब तक प्रभु उन्होंने सिर्फ चीजों को रुकावट देखी है. They have seen sinful things. उन्होंने प्रभु जी पाप भरी चीजों को देखा है. They have seen disappointments. उन्होंने निराशाओं को देखा है. And now on, let them see visions of Jesus. होने दे अब से वो यीशु के दर्शन को देख सके. Lord, do miracles. परमेश्वर चमत्कार कीजिए. Open their eyes. उनकी आंखों को खोल दीजिए. Open their eyes. उनकी आंखों को खोलिए. Open their eyes. उनकी आंखों को खोलिए. Through the Holy Spirit. पवित्र आत्मा के जरिए. Let them see visions now. वो दर्शन को अभी देखने पाए. In Jesus name. यीशु के नाम में. You devils leave. शैतान छोड़ के जाए. You wicked dreams leave. दुष्ट की शक्ति और सपने छोड़ के जाए. Let them see dreams of Jesus. वो यीशु के स्वप्न को देखें. Thank you for doing it, Lord. धन्यवाद प्रभु करने के लिए. My children should foretell the future. आपके बच्चे भविष्य की बातों को बोल सके. Not in the spirit of the flesh, but by the spirit of God. शारीरिक आत्मा में नहीं लेकिन आत्मा परमेश्वर के आत्मा में होके. They shall not foretell lustful things of the world, but they shall speak what God has planned for the nations and the people. और दुनिया की अभिलाषा की बातों को नहीं लेकिन परमेश्वर की बातों को बोले जो प्रभु ने देश के लिए रखा है. In Jesus name. यीशु के नाम में. Thank you for doing it, Lord. धन्यवाद प्रभु करने के लिए. Fill every church and every ministry with prophets. हर एक भविष्यवाणी की बातों से कलीसियाओं को भर दीजिए. Thank you for doing it. धन्यवाद प्रभु करने के लिए. Make them prosper. उन्हें प्रभु जी उन्नति दीजिए. We love you, Lord. आपको प्यार करते प्रभु. We love you. प्यार करते. In Jesus name. यीशु के नाम. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. God has done great things. परमेश्वर ने महान काम किया है. Keep on praising Him. उसकी स्तुति करते रहें. The prayer may be over now. हो सकता प्रार्थना भी समाप्त हो गया हो. But the power of God is still falling. लेकिन परमेश्वर का सामर्थ्य अभी भी काम कर रहा है. Close your eyes. अपने आंख बंद करिए. Kneel down if you can. यदि आप घुटना टेक सकते कीजिए. Even after the program is over, keep on praising God. प्रोग्राम खत्म भी हो जाए तो भी आप प्रभु की स्तुति करते रहें. You shall see miracles from now on. आप अभी से चमत्कार को देखेंगे. Praise the Lord. Praise the Lord. You shall be a miracle worker. आप एक चमत्कार करने वाले प्रभु आपको बनाएगा. Because the great God is with you. क्योंकि महान परमेश्वर हमारे साथ हैं. Read the Bible. बाइबल को पढ़िए. Every day. हर एक दिन. Especially the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John. और विशेष करके चारों सुसमाचार को मत्ती, मार्क, लूका और यूहन्ना को जरूर पढ़िए. Tell you all about Jesus. आपको यीशु के बारे में सारी बातें बताएगा. You will know him. आप उसको जानेंगे. Even as you read it, God will open your eyes. जब आप पढ़ेंगे, प्रभु आपकी आँख को खोलेगा. May God bless you. प्रभु आपको आशीष दे. साबले मैं औरंगाबाद का रहने वाला हूँ. मेरा गांव कॉलेज है. मेरा 2006 में शादी हुआ था. शादी होने के बाद 3 साल तक हमको बच्चा नहीं हुआ. आज 2 बार अबॉर्शन हुआ है मेरे वक्त का. जब मेरी शादी हुई थी, मेरी शादी के बाद मेरे 2 ऑपरेशन हो गए थे. तब मुझे बहुत दुख हुआ था कि मुझे कब बच्चा होगा. और हम गाँव में रहते थे तो सब औरतें ऐसे देखते थे, इनके घर में बच्चा नहीं, ऐसा नहीं. जब मेरी शादी को जब बहुत दिन हो गए तब लोग बोले तो हंसते थे कि अभी तक इसको बच्चा नहीं हुआ, ये नहीं हुआ. मुझे बहुत दुख होता था. मेरे सास को बहुत दुख होता था कि हमारे घर में ज़्यादा करके बच्चे नहीं है. ऐसा ही मालूम हुआ कि नगर में भाई दिनाकरन की, अपने पॉल दिनाकरन की प्रेयर है. तो हम प्रेयर के वास्ते हम नगर में गए. मेरे सास, हम सब गए. तब हमने समस्या भेजी कि हमारे ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है. पॉल दिनाकर साहब जब बच्चे के वास्ते जब प्रार्थना करे तो हमने प्रेयर करा. Everyone who is barren, put your hand on your stomach, husband or wife. प्रभु जे फलद्रूप नाही असा प्रत्येकाला पति आणि पत्नीला स्पर्श कर. Lord, give them a child. प्रभु त्यांना लेकरू दे. Not child, Lord. प्रभु नुसते लेकरू दे. Give them children. त्यांना लेकरू दे. Give them children. लेकरू दे. Lord, bless them in double measure. प्रभु त्यांना दुप्पट आशीर्वाद दे. Everybody who does not have a child, give them a child right now, Lord. आशीष मसीह मांगा हमने, दिल से मांगा. वो प्रार्थना में हमको हमको उत्तर मिला. तब उसके बाद मैं स्तुति रह गई. स्तुति होने के बाद 9 महीने मुझे बेड रेस्ट बोले थे डॉक्टर ने, बेड रेस्ट करो. हमने बहुत प्रार्थना भी किया और बेड रेस्ट भी किया, डॉक्टर का भी सुना. जब मैं, मुझे 9वां महीना था तब मैं बाथरूम में गिर गई.
चक्कर आ गए, मेरी बीपी बढ़ गई थी। तब मेरे मम्मी पापा ने मुझे दवाखाने में लेके गए, तब डॉक्टर बोले हम कुछ भी नहीं कर सकते। डॉक्टर ने बोला था उसकी माँ को बचेंगे नहीं तो लड़के को बचा सकते हम। तो मेरे सास ने, उन्होंने सब ने चेन्नई में फ़ोन किए कि हमारे ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है। तब वो बोले कि सीधर करना पड़ेगा, सिर्फ हम एक को बचाएंगे। वो सबके सिग्नेचर लिए और मेरे सास वो बोले अब जो होगा वो अच्छा होगा जान दे। फिर मुझे ऑपरेशन थिएटर में लेके गए तो सब ने मिलकर प्रेयर किया। तब डॉक्टर बाहर आकर बोले कि दोनों भी अच्छे हैं, स्तुति भी और उसकी मम्मी भी। प्रभु ने दोनों का भी शुक्र बचाया। सबको बहुत खुशी हो गई। मेरे सासनों बोले कि वो प्रभु का आशीष है, प्रभु ने हमें दिया। और मेरे को आज 4 साल की बच्ची है। स्तुति, हमने उसका नाम स्तुति रखा। ये स्तुति है, ये मेरी लड़की है और पॉल दिनकरन के प्रार्थना से हमको मिली है और पॉल दिनकरन का हम धन्यवाद करते हैं। स्तुति और स्तवन, ये दो छोकरे हमको प्रभु ने दिए और प्रभु के नाम को धन्यवाद देती।